यूपी में वोटिंग के बाद रिजल्ट का इंतजार है। इसी बीच ईवीएम की धांधली से जुड़ी खबरें आ रही हैं। समाजवादी पार्टी ने कई जगह ईवीएम से छेड़छाड़ का आरोप लगाया है। मंगलवार को बनारस के बाद मिर्जापुर में भी देर रात सपा कार्यकर्ताओं ने हंगामा किया। मंगलवार देर रात मिर्जापुर के बथुआ के पॉलिटेक्निकल कॉलेज में बने स्ट्रांग रूम के सामने देर रात निगरानी के लिए मौजूद सपा कार्यकर्ताओं ने हंगामा किया। सपा कार्यकर्ताओं ने आरोप लगाया कि रात में स्ट्रांग रूम के अंदर से बीप की आवाज आ रही थी। हंगामे के बाद मौके पर सपा नेता जमा हो गए और बीप की आवाज की जांच की मांग की। आरोप लगाया कि जैसे मतदान के बाद बीप की आवाज आती है उसी तरह की आवाज आ रही है। अब हंगामे के बाद पुलिस पहुंची। इधर एसपी सिटी ने बताया कि जिस कमरे से बीप आने की आवाज का दावा किया जा रहा है उसमें ईवीएम को रखा ही नहीं गया है। वहीं सपा कार्यकर्ता जांच की मांग पर अड़े रहे। वीडियो डेस्क अमरउजाला.com। डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।